क्या आपको भी गले में खराशें रहती हैं, या आपको बहुत बलगम आती है, या आपको सांस लेने में दिक्कतें रहती हैं, आपके फेफड़ों में दिक्कतें हैं, या आपको बार बार सर्दी जुकाम हो जाती है, तो इसका मतलब यह है कि आपकी इम्यूनिटी बहुत ज़्यादा वीक हो चुकी है और पॉल्यूशन की वजह से आपके लंग्स जो हैं वो भी वीक होते चले जा रहे हैं। यह है फॉरएवर का बी हनी, जो हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करने का काम करता है और ये सारी दिक्कतें जो मैंने बताई हैं इनको सॉल्यूशन देने का काम करता है। साथ ही ये हमारे लंग्स को डिटॉक्स करने का काम करता है और हमारी इम्यूनिटी को बूस्ट करने का काम करता है। मैं पर्सनली इसे मॉर्निंग में गुनगुने पानी के साथ 1 चम्मच शहद को डालकर यूज करता हूँ, जिससे मुझे बहुत अच्छे रिजल्ट मिले हैं। अगर आप भी अपनी फैमिली को हेल्दी रखना चाहते हो तो यह फॉरएवर के बी हनी को जरूर एक बार यूज करें। थैंक यू।